अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, खूब अच्छे से अपना अपनों का और अपने बर्ड्स का ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूं राव मोहम्मद रिजवान अत्तारी और आप देख रहे हैं बर्ड्स प्लेनेट पाक वतन। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बर्ड्स के चिक्स एक्सपायर होने की कुछ वजूहात होती हैं। उनमें से कुछ वजूहात हम डिस्कस करेंगे और इसके साथ बर्ड्स चिक्स हेल्थ केयर टिप्स कुछ शेयर करेंगे आपके साथ। बर्ड्स के जो चिक्स होते हैं उनकी हेल्थ के बारे में हमें कुछ एहतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए, प्रिकॉशंस हैं उनको फॉलो करना चाहिए। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और दूसरा ये कि जब बर्ड्स के छोटे छोटे बच्चे होते हैं, चिक्स हैं, बेबीज़ हैं, तो उनको कैसे मतलब इस तरह से रखा जाए कि वो उनके एक्सपायर होने के चांसेस कम से कम हो जाएं। तो आज की वीडियो में यही कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली बात ये है कि जब ये छोटे छोटे बच्चे होते हैं और जब ये अंडों से निकलते हैं उस वक़्त से लेकर और जब तक ये खुद सेल्फ ना हो जाएं उस वक़्त तक इनके हमें ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। जिस तरह मिसाल के तौर पे आपने अंदाज़ा लगा लिया कि आपकी जो बर्ड्स हैं, चाहे वो फिंचेस हैं, बजीज़ हैं, जावा है, लब्बड़ हैं, कोई भी मतलब परिंदे हैं, तो उनके जो बच्चे निकलते हैं तो आपको चाहिए कि आप अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड देना शुरू कर दें। आप सॉफ्ट फूड में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं उसमें हम भीगी हुई गंदम दे सकते हैं, उबले हुए चावल हैं, भीगी हुई दालें हैं, वो दे सकते हैं। इसी तरह हमें ग्रीन फूड की मिकदार बढ़ा देनी चाहिए। ग्रीन फूड में ये लहसुन है, बरसीम, पालक है, मेथी है और इसी तरह मतलब कुछ चीज़ें हैं। और इसके साथ सॉफ्ट फूड में हम इनको जो नरम और कच्ची छल्ली होती है वो भी इनको दे सकते हैं। तो फिर उसका ही फ़ायदा क्या है, सॉफ्ट फूड हमें क्यों इतना मतलब ध्यान रखना चाहिए सॉफ्ट फूड का। उसकी वजह ये है कि बर्ड्स के जो चिक्स होते हैं इनका हाजमा जो है वो मतलब बहुत ज़रूरी है। इनका निज़ाम का ठीक होना, इनके डाइजेस्टिव सिस्टम का ठीक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये छोटे छोटे होते हैं और ये इतना ज़्यादा फ्लाई नहीं करते। इनके हाजमा कुछ मतलब नाजुक होता है, इसलिए उनके हाजमे का ज़्यादा अच्छे से हमें ख्याल रखना पड़ता है। तो इस वजह से हमें सॉफ्ट फूड देनी चाहिए ताकि बच्चा जो है वो उस खुराक को जल्दी हज़म कर सके। सॉफ्ट फूड जो है वो जूद हज़म है, जल्दी हज़म होने वाली हैं, इसलिए हम अपने बर्ड्स को वो प्रोवाइड करें। तो इसके साथ ही ये भी है कि जिस तरह अगर हम अपने बर्ड्स को अकेला दाना देते हैं, मतलब हार्ड जो सीड है वो देते हैं, जिसमें जिस तरह आप अभी देख रहे हैं जो मेरे बर्ड्स खा रहे हैं वो कंगनी, चीना और नहीं कंगनी नहीं हाँ कंगनी, चीना और बाजरा, ये तीन चीज़ें मैंने इनको डाली हुई हैं। इसके साथ ये देखें मैंने इनको लूसन डाला है अभी ताज़ा, और फ्रेश वाटर दिया है इस बर्तन को अच्छी तरह से साफ़ करके। तो आप भी अपने बर्तनों को बहुत अच्छे से साफ़ रखें। अब इसका एक पॉइंट ये है कि यहाँ पे जो आप बर्ड देख रहे हैं ना, यहाँ पे आप देखिए मतलब सफाई भी माशाल्लाह काफ़ी बेहतर है, सॉफ्ट फूड भी है, ग्रीन फूड भी है, सारा कुछ है। और ये खुराक का बर्तन भी इनका फिल है। इसके बावजूद एक कल मैंने जावा का वो देखा, इसके साथ की जो फीमेल है वो कुछ डिस्टर्ब थी, मतलब उसकी हेल्थ कुछ अच्छी नहीं लग रही थी। तो ये पानी उसका मसला था, पानी कुछ ज़्यादा साफ़ नहीं था। तो आप देखें कि ये जावा जो है ये भी लूसन को खाता है और बजरी तो खाती ही है। इसके साथ मेरे तो फिंचेस भी और इनको खाते हैं और लव बर्ड तो इसको खाते ही हैं। अभी आपने देखा भी कि जावा जो है वो इसको खा रहा है। तो जावा जो है ये भी ग्रीन फूड को खाता है। तो आज मैं ये मुझे इसलिए याद आया कि एक तो आप दोस्तों के साथ शेयर कर लूँ, क्योंकि मैं आज इनको देने लगा हूँ उबले हुए चावल। तो आपको वो दिखा भी देता हूँ। मैंने ये चावल उबलने के लिए यहाँ पे रखे हुए हैं और ये देखें आप कि ये चावल जो हैं इनका पानी खुश्क हो चुका है। अब मैं इसको इधर से बंद कर देता हूँ। बंद कर दिया मैंने। अभी इसको ये थोड़ी देर ठंडा होगा। ठंडा होने के बाद मैं इसमें से एक दो दफ़ा पानी निकालूंगा। पानी निकाल के और फिर मैं अपने बर्ड्स को ये प्रोवाइड करूंगा। तो फिर आप देखेंगे कि बर्ड्स इसको कितना शौक़ से खाते हैं। तो इसके साथ ही यहाँ पे माशाल्लाह जो हमारे बिलू मास का एक पेयर है, उन्होंने 6 अंडे दिए हैं और 6 अंडों में से 3 बच्चे निकाल लिए हैं। और अभी माशाल्लाह बाकी बच्चे जो है वो भी निकलना शुरू हो गए हैं। बाकी निकल आएंगे इंशाल्लाह। 3 बच्चे निकल आए हैं और 3 अंडे हैं। आप लोग दुआ करें कि अल्लाह करे 6 के 6 अंडों में से बच्चे निकलें और ये बहुत हेल्दी, एक्टिव और ज़िंदा और तबिंदा रहें।
तो इसके साथ माशाल्लाह यहाँ पे आपको पता है बजरी है, काफ़ी सारे बर्ड्स हैं और इन्होंने भी अभी जो है अंडे वगैरह दिए रखे हैं, इनके भी बच्चे निकलने ही वाले हैं। और मुझे ये अंदाज़ा है कि यहाँ पे जो 2 पेयर हैं इनके बच्चे निकल आए होंगे। यहाँ पे माशाल्लाह जावा ने, मैंने देखा था 4 अंडे दे रखे थे, 2-3 दिन पहले मैंने ये देखा था। और यहाँ की ये सूरत हाल है कि माशाल्लाह फिंचज़ के मेरे पास 5 बड़े जोड़े हैं। उन 5 बड़े जोड़ों में से उन्होंने पाँचों ने ही चिक्स निकाले थे सर्दी ज़्यादा होने की वजह से, और कुछ और भी वजह हुई होंगी, मुझसे भी मतलब कोई अच्छे से ख्याल नहीं रखा जा सका होगा, तो इस वजह से कुछ बच्चे एक्सपायर हो गए हैं। और माशाल्लाह 7 बच्चे निकले हैं। ये देखें आप, मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि एक बच्चा ये जिसकी चोंच काली है। अच्छा, बच्चों की पहचान यही है कि उनकी चोंच अभी काली होती है। एक बच्चा ये है और एक बच्चा वो उस तरफ आपको नज़र आ रहा है, इसके अंदर ही ये 2 बच्चे बैठे हुए हैं कैल्शियम ब्लॉक के साइडों पे। अच्छा, इसके साथ ही वो 2 बच्चे जो हैं वो खारिश कर रहे हैं, उनकी भी चोंच जो है काली है। और इसके साथ ही वो आप मटकी के पास देखें, मटकी के पास अगर आप देखें अब वो देखें बिल्कुल मटकी के पास कोने में 2 बच्चे आपको और नज़र आ रहे हैं। तो ये 6 बच्चे जो हैं ये मटकियों से बाहर आ चुके हैं और एक बच्चा अभी इस वाले बोतल के अंदर है। तो इनकी मैंने मटकियाँ उतार दी थी ताकि ये अभी अंडे ना दें, अपने बच्चों को बहुत अच्छे से पालें और कुछ दिनों का वक्फा आ जाए, फिर जब हम इन नए घर में शिफ्ट होंगे तो वहाँ जाके ये एग ले करें, ताकि ये ना हो कि ये अंडे दे दें और वहाँ जाके इनके अंडे ख़राब हो जाएं। तो ठीक है फ्रेंड्स, मैं अभी इनको सॉफ्ट फूड डालता हूँ, सॉफ्ट फूड के तौर पे उबले हुए चावल, और फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने अभी इनको उबले हुए चावल डाल दिए हैं और माशाल्लाह इन्होंने खाना भी शुरू कर दिया उबले हुए चावलों को। तो अगर हम अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड नहीं देते तो उसके क्या नुकसानात हैं, आइए अब इसके बारे में कुछ बात कर लेते हैं। बर्ड्स के जो चिक्स होते हैं उनके हाजमे का जो निज़ाम होता है वो बहुत कमज़ोर होता है, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे छोटे होते हैं। दूसरी वजह ये कि फ्लाई नहीं करते, और तीसरी वजह ये कि ये मतलब मटकी के अंदर ही होते हैं, तो उन्हें इसलिए भी बैलेंस्ड डाइट चाहिए होती है। तो अगर ऐसे में उनको सॉफ्ट फूड ना दी जाए बल्कि सिर्फ मतलब बाजरा वगैरह पे ही रखा जाए, तो इससे होता ये है कि उनके पोटे भरे रहते हैं। गो के उनके पेरेंट्स उनको पानी भी पिलाते हैं लेकिन उनके पोटे भरे रहते हैं। पोटे भरे होने की वजह से उनका इतने अच्छे से हाजमे का निज़ाम काम नहीं कर रहा होता, और चिक्स जो है वो एक्सपायर हो जाते हैं खुराक हज़म ना होने की वजह से। और हम सोचते हैं, हम जब अपने बच्चे को देखते हैं कि वो मरा हुआ है, तो हम ये देखते हैं कि यार इसका पेट भी भरा हुआ है, पोटा जो है वो भी इसका फुल है, और वैसे भी ये सही नज़र आ रहा है, इसके बावजूद ये क्यों मर गया। तो उसकी वजह यही होती है कि उसकी खुराक अच्छे से हज़म नहीं हुई होती। खुराक के अच्छे से हज़म ना होने की वजह से वो एक्सपायर हो जाता है। तो इस वजह से भी हमें अपने बर्ड्स को, उनके चिक्स को मुतवाज़िन ग़िज़ा देने की कोशिश करनी चाहिए। और मुतवाज़िन ग़िज़ा इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब आपको ज़रा करीब से होकर दिखाते हैं कि ये देखें, यहाँ पे हमारा जो जावा का पेयर है ये भी माशाल्लाह इन्होंने भी चावल खाना शुरू कर दिए हैं। और ये देखें यहाँ पे भी जो है इन्होंने भी चावल खाना शुरू कर दिए हैं। और ये थोड़ा शाय बर्ड है, ये मुझसे अभी मतलब शर्मा रहे हैं। मैं अभी थोड़ा दूर हूँगा तो ये फिर खाएंगे। अभी आप इसकी चोंच में देख भी सकते हैं कि चावल हैं। और इसके साथ यहाँ पे आप माशाल्लाह फिंचज़ को देख सकते हैं कि फिंचज़ ने भी चावल खाना शुरू कर दिए थे, अभी वो हट गई हैं। तो ये सूरत हाल है। इस वजह से आपको चाहिए कि आप अपने बर्ड्स को स्पेशली जब उन्होंने चिक्स निकाल रखे हों तो आप उनको सॉफ्ट फूड ज़रूर दें। तो ठीक है व्यूवर्स, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। अगर आपने कोई बात पूछनी है, बतानी है, शेयर करनी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। इसके अलावा हमारा बर्ड्स प्लैनेट पाकपतन के नाम से ही व्हाट्सएप ग्रुप है। अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, जहां पे आप अपनी पसंद के बर्ड्स को सेल भी कर सकते हैं और परचेज़ भी कर सकते हैं। और बहुत से दोस्त उसमें मतलब ग्रुप में ऐड हैं और जो कि अपने बर्ड्स की सेल और परचेज़ के लिए कांटेक्ट करते रहते हैं एक दूसरे से। तो अगर आप चाहते हैं कि आप बर्ड्स प्लैनेट पाकपतन के नाम से जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना वो उसमें शामिल होना चाहते हैं, तो अपना नाम, नंबर और एड्रेस कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करें, आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा।
और जिन दोस्तों ने पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर रखा उनको बहुत बहुत शुक्रिया। और आप भी ने अभी अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। एक बेल आइकन अपीयर होगा, उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके और आप कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना कर पाएँ। बाकी दुआओं में याद रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।